अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद एंड वेलकम टू animalia.pk। मैं हूं आपका वेट डॉक्टर फुरकान। मैं आज आपसे डिस्कस करूंगा कैनाइन पैरा इन्फ्लुएंजा के बारे में कि पैरा इन्फ्लुएंजा क्या है, ये कैसे काज होता है, इसके सिम्टम्स क्या हैं और दरमियान में आपसे कुछ क्वेश्चंस पे बात होगी और लास्ट में आपको इसकी प्रिवेंशन बताऊंगा। चलें आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, पैरा इन्फ्लुएंजा क्या है? पैरा इन्फ्लुएंजा बेसिकली एक वायरल कंटेजियस डिजीज है। कंटेजियस उसे कहते हैं जो डिजीज किसी डिजीज एनिमल से किसी हेल्दी एनिमल्स में ट्रांसफर हो, उसको हम कंटेजियस कहते हैं। मोस्टली ये डिजीज रेस्पिरेटरी सिस्टम पे इफेक्ट करती है। जो पैरा इन्फ्लुएंजा है उसका दूसरा नाम है कैनल कफ। ये डॉग्स और पपीज को किसी भी एज पर हो सकती है। अगर काजिज की बात की जाए तो ये किस वजह से फैलता है? बेसिकली अगर आपका कोई एनिमल शेल्टर और कैनल्स के अंदर कोई बीमार है तो उसके कंटामिनेटेड फेसेस, यूरिन या उसके नोज डिस्चार्ज से, आई डिस्चार्ज से ये डिजीज़ फैल सकती है। मोस्टली ये डिजीज़ जहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स हों, ऑब्वियस सी बात है कि या फिर पेट केयर सेंटर्स में हो सकते हैं या कैनल्स में हो सकते हैं या फिर किसी शेल्टर्स में हो सकते हैं। वहाँ पे ये डिजीज़ आने के चांसेस ज़्यादा से ज़्यादा होते हैं क्योंकि ये कंटेजियस है, एक से दूसरे में बहुत जल्दी ट्रांसफ़र होगा। तो ज़्यादा जहाँ पे भीड़ ज़्यादा होगी, एनिमल ज़्यादा होंगे, वहाँ पे ये डिजीज़ ज़्यादा फैलने के चांसेस होंगे। अगर साइन एंड सिम्टम्स की बात की जाए तो साइन एंड सिम्टम्स में रेस्पिरेटरी सिस्टम पे ज़्यादा डिजीज़ इफेक्ट करती है। उसमें आई डिस्चार्ज होगा, इसके अलावा आई की इन्फ्लेमेशन हो सकती है और नोज़ में से डिस्चार्ज आ सकता है, स्नीजिंग होगी। जो उसकी कफिंग है वो काफ़ी ड्राई होगी, हैकिंग कफ होगी और एनिमल बहुत ज़ोर से कफ करेगा। एटलीस्ट 5 मिनट्स के अंदर एटलीस्ट वो 3 to 5 टाइम्स तक कफ कर सकता है और काफ़ी बुरी कफ होती है इसके अंदर। इन केस शुरू के अंदर हो सकता है कि इन एपिटेंस हो, एनिमल कुछ ना खाए, लिथार्जी हो सकती है, डिहाइड्रेशन हो सकती है। अगर डिहाइड्रेशन होगी तो एनिमल डे बाय डे वीक होना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा अगर कुछ आपसे क्वेश्चंस पे बात करते हैं कि कैन माई पपी बी वैक्सीनेटेड। पैरा इन्फ्लुएंजा की वैक्सीनेशन की बात की जाए तो पैरा इन्फ्लुएंजा बेसिकली नॉन कोर वैक्सीन में कंसिडर की जाती है। नॉन कोर वैक्सीन्स वो होती हैं जो ऑप्शनल डिजीज़ हैं। लाइक ऑप्शनल डिजीज़ मतलब कि अगर इनकी वैक्सीन ना भी करें तो कोई ख़तरे की बात नहीं होती। तो अगर आप इसकी वैक्सीन करवा लें तो वेल एंड गुड, अगर नहीं भी करवाते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या जो वैक्सीन करवाते हैं तो क्या वो डिजीज़ को कवर करती है? अगर ये क्वेश्चंस की बात की जाए तो मेरा जो आंसर है वो है कि सम टाइम करती है, सम टाइम नहीं करती। उसकी रीज़न ये है कि अक्सर का जो वायरस होता है वो म्यूटेट करता है, म्यूटेशन होती है वायरस की, उसकी स्ट्रेन की म्यूटेशन होती है, जिसकी वजह से सम टाइम जो वायरस की वैक्सीन की जाती है यानी पैरा इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन की जाती है वो सम टाइम अफेक्टेड नहीं होती। और जो थर्ड क्वेश्चन है कि हमें कैसे पता चलेगा कि डॉग को वैक्सीनेशन की ज़रूरत है? मैंने आपको पहले बताया कि ये नॉन कोर वैक्सीन है, अगर आप इसको ना भी करवाएं तो कोई ख़तरे की बात नहीं है। इन केस अगर आप वैक्सीन करवाना चाहते हैं तो आप वैक्सीनेशन का टाइटर देख लें। और टाइटर का मतलब ये होता है कि बॉडी के अंदर इम्यूनिटी चेक कर लें कि इस बीमारी के ख़िलाफ़ कितनी इम्यूनिटी है। अगर आपको टाइटर मालूम हो जाए तो उसके मुताबिक आप उसको वैक्सीनेट करवा सकते हैं। और टाइटर हमेशा वेट्स ही चेक कर सकते हैं, इसके अलावा किसी के बस की बात नहीं है। अगर प्रिवेंशन की बात की जाए तो प्रिवेंशन मैंने आपको पहले बताया कि ये मोस्टली जहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स मौजूद हों वहाँ पे ये डिजीज़ ज़्यादा होती है। तो बेहतर यही है कि अगर आपके पास कैनल या फिर शेल्टर वगैरह है तो अपने एनिमल को डेली बेसिस पे ऑब्ज़र्व करते रहा करें कि अगर कोई आपका एनिमल कोई कफिंग कर रहा है तो बेहतर ही है कि उसको आइसोलेट कर दें। सेकंड, उसके एरिया को अच्छे तरीके से साफ़ करें और डेली प्रिवेंशन के तौर पे उसकी डिसइंफेक्शन करते रहा करें, उसके एरिया को अच्छे तरीके से साफ़ करते रहा करें। इसके अलावा जितना भी अगर आपका कोई पेट बीमार था उसको काफ़ी दूर रखें। एटलीस्ट उसका जो एरिया है वो दूसरे एनिमल से एटलीस्ट 50 मीटर की दूरी पे हो तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। खुदा हाफिज़।